Hey, what's up my viewers, my subscribers, कैसे हैं आप लोग? वेलकम बैक टू माय चैनल राइड माय लाइफ। सो गाइज, आज हम चेंज करने जा रहे हैं हैंडल बार RD350 का, हम डालेंगे RX100 में। दिस इज़ द मोस्ट आइकॉनिक हैंडल बार। मोस्ट ऑफ द RX लवर्स प्रिफर करते हैं ये हैंडल बार, और वही हम चेंज करने जा रहे हैं। तो विजू भाई गए अभी हमारे बाइक का टेस्ट ड्राइव लेने, छोटे मोटे इश्यूज़ है वो भी रिजॉल्व करेंगे और हैंडल बार दीदार कराते आपको। सो गाइज, दिस इज़ द RD350 हैंडल बार। हमने दिल्ली से मंगाया है, बिल्ला ब्लिंक से, और इसका साइज़ देखो गाइस, कितना बड़ा हैंडल बार है। वाह, मतलब मज़ा आ गया। तो अभी इसको इंस्टॉल करेंगे हमारे RX100 पे, और इसके साथ आ गए हमारे विजय भाई हमारे RX100 का टेस्ट ड्राइव लेके। अब कितना उतरो भाई, उतरो। तो चलो गाइस, ये है हमारे RX100 जो हाफ और पार्शल रिस्टोर है। हमने लास्ट टाइम ये ग्रिप्स भी चेंज किए थे, अभी हैंडल बार चेंज करेंगे। ये स्टॉक हैंडल बार है बट नॉट द ओरिजिनल वन, काफ़ी हल्का हैंडल बार ही है। तो इससे हम अभी चेंज करेंगे RD350 हैंडल बार। सो लेट्स बिगिन। स्टॉक हैंडल बार और ये है RD350 का हैंडल बार। अभी कंपैरिजन करके देखते हैं कि कितना बड़ा है लाउंडबर्ग। ये देखो साइज देखो गाइस, यहाँ से ये ऊपर है बट यहाँ से ये ब्रॉड है, और ये काफ़ी ब्रॉड फीलिंग देने वाले हमको जब हम ये RD350 का हैंडल बार इंस्टॉल करेंगे। वन चेंज हैंडल बार बिठाने के लिए एक्सेलेटर वायर हमने थोड़ा अलग जगह से घुमाया है कि प्रॉपर थ्रॉटल रिस्पांस मिले हमारे RX100 को। तो वही कर रहा अभी विजय भाई फिक्स। ये फिक्स हो गया तो आपको बताते हैं हैंडल बार फील कैसा होता है बाइक पे, बाइक चलाते समय। कैसा फीलिंग अलग ही है ना इसका, अलग ही फीलिंग आता है भाई। मज़ा आ गया हैंडल बार डाल के। सो गाइज, डन विद द इंस्टॉलेशन। और RX100 पे मतलब ये हैंडल बार ही बेस्ट है, इससे बेहतर और कुछ नहीं मार्केट में। RD350 का ओरिजिनल हैंडल बार हमको मिला है एंड वी आर सो लकी। इसका जो पोजीशन है इस पर सूटेबल है फॉर RX100 और एनी RX बाइक। RX135 बोलो, RXZ बोलो, दिस इज़ द बेस्ट इन द मार्केट। आज के लिए इतना ही। बेहतरीन हैंडल बार, बेहतरीन राइड ऑन RX100 बॉस, मज़ा आ गया। अब इसके बाद के राइड्स काफ़ी बेहतरीन होने वाले हैं हमारे, क्योंकि कंफर्ट ये नेक्स्ट लेवल देने वाला है गाइस। सो थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे ट्यून विद द नेक्स्ट व्लॉग।